हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल माय वर्ड। फ्रेंड, हम आज एक ऐसी दवा के बारे में बात कर रहे हैं जो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को मिनटों में दूर कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं ग्लाइकोडिन कफ सिरप के बारे में। अगर आपको खांसी काफ़ी दिनों से आ रही है और दवा लेने पर भी सही नहीं हो रही है, तो दोस्तों इस दवा का प्रयोग करें। आपकी खांसी मिनटों में दूर हो जाएगी। आपको यह दवा दिन में 2 बार 1-1 चम्मच लेनी है। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।